बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब एकदम स्वस्थ होंगे। मैं भी अच्छी हूँ, लेकिन जो एक प्रॉब्लम है ना, वो शायद हर घर में होगी। आप सोच रहे होंगे क्या? बताती हूँ, वेट कीजिए। पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट्स भी कीजिए। ऐसे क्यों करते हैं आप लोग? आप बोलना पड़ता है यार, आप मेरी फैमिली है। चलिए ठीक है, आपकी मर्जी। तो बेसिकली मैं एक प्रॉब्लम बताने वाली थी जो हर किसी के घर में है, और आज उसका सॉल्यूशन भी है। तो प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम ये है कि हर किसी के घर में सर्दी खांसी जुकाम रहता है, कभी बच्चों को, कभी बूढ़ों को, और कभी बड़ों को। तो हम कितना मेडिसिन कोई भी खाएगा, तो उस मेडिसिन से छुटकारा पाने के लिए मैं एक मेडिसिन लाई हूँ। आप सोचेंगे मेडिसिन? घरेलू मेडिसिन। घबराइए नहीं, ये मेडिसिन वो है जिसको खा के आप हेल्दी भी रहेंगे, स्ट्रांग भी रहेंगे, और सर्दी खांसी भी भाग जाएगी। एक्चुअली ये चीजें मैंने अपनी दादी से सीखा है और मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। तो चलिए चलते हैं। फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए जिंजर का हलवा। जी हाँ, कैसी भी सर्दी खांसी हो, कितनी पुरानी भी सर्दी खांसी हो, यकीन मानिए इस हलवे को खाकर 2 से 3 दिन के अंदर आपकी सर्दी खांसी जुकाम एकदम ठीक हो जाएगी। देखिए, जिंजर का हलवा बनाने के लिए अदरक ले लीजिए, हल्दी ले लीजिए और काली मिर्च। अदरक को अच्छे से छील लीजिए, बारीक काट लीजिए, हल्दी को भी वैसे कीजिए और अच्छे से वॉश कर लीजिए। उसके बाद इसे मिक्सी में पेस्ट बना लीजिए। और हम थोड़ा सा पानी भी मिला देंगे ताकि वो पेस्ट अच्छे से बन जाए। और ये देखिए, हमारा पेस्ट रेडी है। तो आप देख सकते हैं कि मैंने फ्राई पैन गैस पे चढ़ा दिया है। इसमें मैंने घी भी डाल दिया है। अब घी गर्म होने के बाद मैं इसमें अजवाइन डालूंगी। अजवाइन इसलिए क्योंकि अजवाइन गर्म होता है और सर्दी खांसी में ये सारी चीज़ें बहुत फ़ायदेमंद होती हैं, खांसी कितनी भी पुरानी क्यों ना हो। तो ये देखिए, अब जब तक ये ब्राउन नहीं हो जाता, मैं तब तक इसमें जो मैंने जिंजर और टर्मरिक का पेस्ट बनाया है तब तक मैं नहीं डालूंगी। इसको ब्राउन होने देते हैं। ये देखिए, ब्राउन हो गया। अब इसमें हम वो पेस्ट डालेंगे जो हमने पेस्ट तैयार किया है। अब इसमें सारे पेस्ट डाल के हम अच्छे से इसे चलाएंगे। अब इसे हम ढक देंगे और हर 2 से 3 मिनट पे हम इसे चलाते रहेंगे, क्योंकि इसका कलर हमें लाना है और जो घी हमने डाला है वो घी भी ऊपर आना चाहिए। तो इसको ऐसे ही चलाते रहेंगे हर 3 से 4 मिनट तक। कम से कम 15 मिनट हो चुके हैं इसे गैस पे, तो ये थोड़ा बहुत पक चुका है। तो अब इसमें हम स्वाद के लिए और स्वीटनेस के लिए गुड़ डालेंगे। गुड़ इसलिए भी डालेंगे कि बेसिकली जो हलवा है ना, ये चीनी में नहीं बनता है, ये बनता ही गुड़ में है, क्योंकि गुड़ भी कहीं ना कहीं गर्म होता है। सर्दी खांसी कफ के लिए वो बहुत फ़ायदेमंद होता है। तो अब गुड़ हम ऐसे इसलिए डाले हैं क्योंकि गुड़ मेल्ट हो जाएगा गर्मी से। तो अब इसको हम फिलहाल ढक देते हैं। ये देखिए, 3 से 4 मिनट में गुड़ मेल्ट हो चुका है और वो कलर ला रहा है। तो ये एक्चुअली मैंने जो हलवा बनाया वो क्वांटिटी ज़्यादा है और सॉसपेन थोड़ा छोटा हो गया, इसलिए मैं भी थोड़ा अनकंफर्टेबल होने लगी। तो आप ऐसी गलती ना कीजिएगा।
आप ध्यानपूर्वक कीजिएगा। और ये देखिए फाइनल जो कलर है हलवे का, जिंजर और टर्मरिक के हलवे का, वो ये कलर है। और आप यकीन मानिए कि ये हलवा खाकर आप भी वाह वाह करेंगे, आपको लगेगा ही नहीं कि आप जिंजर का हलवा खा रहे हैं। तो ये बन गया है मेरा हलवा, और आप मुझे बताइए कि हलवा कैसा लग रहा है। और यकीन मानिए बच्चे भी इसे बहुत पसंद करते हैं। तो देखते हैं मेरा बेटा क्या कहता है इसे खाकर। फ्रेंड्स, आई एम श्योर कि ये जिंजर का हलवा बच्चों को बहुत पसंद आएगा। तो आप भी एक बार घर पे ट्राई करें और सर्दी जुकाम को बाय बाय बोलिए, जिसको भी है, बुजुर्गों को है या बच्चों को है या बड़ों को है। तो एक बार ट्राई ज़रूर कीजिए और बने रहिए मेरे साथ मेरे नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए अपना ढेर सारा ख्याल रखिए, खुश रहिए, बाय बाय।